टाइम लैप्स निकालने का क्या व्यू है ना भाई, ऐसे लग रहा है ऊपर से नहावा भी रहा, धुआं निकल रहा पूरा, मेरा पूरा दांत हिल रहा है। हाँ अरे मैं टूटा गिर क्या हो गया, मन में मैं थूका ना, इसके ऊपर ही हटा गया फिर अबे मैं पूरा हिल रहा हूँ पता है। अरे दादा नक्की 650 चालवते की 150 तू चालवायची हा धावलं ते राईडवर गाडी नको बाबा, ते पण बरोबर आपली गाडी आपल्या हातात झोपलेली असते. अरे काय